गाइस यार, लड़के ने यूट्यूब पर एक वीडियो देखा। इस वीडियो में दिखाया जा रहा था कि एक चिप्स के डिब्बे को खोलने पर उसके अंदर से एक छोटा सा चिप्स का डिब्बा निकलता है। इसे देखने के बाद मेरी तरह लड़के को भी यकीन नहीं होता है। इसे चेक करने के लिए कि यह वीडियो रियल है या फेक, लड़का चिप्स के डिब्बे को लेकर उसे चेक करने लगता है। वीडियो में काफी ज्यादा मजा आने वाला है, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। लेकिन वीडियो में आगे जानने से पहले अगर आप अपनी माँ से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर आपने वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं समझ जाऊंगा कि आप अपनी माँ से प्यार नहीं करते हो। जैसे ही लड़का चिप्स के डिब्बे को खोलता है तो उसमें से सच में एक और छोटा सा चिप्स का डिब्बा निकलता है। वीडियो इज रियल।